बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट नेक्स्ट टॉपिक ऑफ चैप्टर नंबर 12, 12.11 एंड 12.12। टॉपिक नंबर 12.11 इज अ कंपैरिजन बिटवीन इलेक्ट्रिक एंड ग्रेविटेशनल फोर्सेस, वाइल टॉपिक 12.12 इज मिलिकेन्स ऑयल ड्रॉपलेट मेथड, इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल I will explain a comparison between two forces, electric force, its other name is Coulombic force, okay? Gravitation, this is gravitational force, both are forces. F is equal to, in case of electric force, you have remembered this formula, electric force is written as KQ1 Q2 over R square, while gravitational force, law of gravitation, you have learned about this gravitational force or law of gravitation, like Coulomb's law in 9th class. While the formula of gravitational force, it is represented by Fgm1m2 over r square. In case when you are discussing about electric force, constant of proportionality is k, and we are discussing about gravitational force, gravitational force is represented by Fg. In this case, constant of proportionality is capital G, and this G is known as universal law of universal constant of gravitation. Both these forces obey inverse square law, as in its denominator there is r square and in its denominator r square. So electric force is directly proportional to 1 over r square, and gravitational force is also equal to 1 over r square, or you can say electric force is inversely proportional to r square and gravitational force is also inversely proportional to r square. R means distance between two charges, and in this case distance between two objects, two masses. So we can say both these forces obey inverse square law. Which two forces obey inverse square law? Electric force and gravitational force, and are known as conservative forces. So the difference between these two forces is, number one, in gravitational force, value of constant of proportionality is 6.67 into 10 raised to minus 11 Newton per meter square per kg square. And case of Coulomb force, constant of proportionality is K, and we have discussed its value, that is 10 into 10 raised to 9 Newton per meter square, Newton meter square per Coulomb square, right? Second one is the gravitational force is attractive force, as all bodies when fall they comes toward the center of the earth, they move in downward direction, so that's why we will say gravitational force is an attractive force, okay? While Coulombic force is may be attractive or repulsive, it depends on the type of charges. If they are similar, repulsion, and if they are opposite, attraction. Third one is the Coulomb force is medium dependent. It depends on medium. In first topic we have discussed different mediums in table 12.1, but gravitational force does not depend on medium, it is applicable on all mediums. Electric force is strong force, while gravitational force is weak force. But remember, gravitational force is weak force, but it is long range force. Okay, electric force is strong force, but it is short range force. Electric force can be shielded, whereas gravitational force cannot be shielded. We can be safe from electric force, but we cannot escape from gravitational force. Jahan kahin bhi aap chale jaye, gravitational force aap pe attack karegi hi karegi. Aap kahin bhi jaakar kisi height pe chale jaate hain, aap jump lagayenge, किसी भी जगह पर आप चले जाएँ, प्लेस चेंज कर लें, लेकिन आप मूव डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही करेंगे. सो इट मीन्स ग्रेविटेशनल फोर्स से हम बच नहीं सकते. इलेक्ट्रिक फोर्स से, जहाँ इलेक्ट्रिक फोर्स से अगर आप कुछ डिस्टेंस पे चले जाते हैं, जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस वीक होती हैं, तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो आप पे कोई इफेक्ट नहीं करेगी. सो दैट्स वाई वी कैन से इलेक्ट्रिक फोर्स कैन बी शील्डेड, वेयर इज ग्रेविटेशनल फोर्स कैन नॉट बी शील्डेड, राइट? दिस इज द कंपेरिजन बिटवीन ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इलेक्ट्रिक फोर्स. Our next important topic is charge on an electron by Millikan's method. As you know students, electron is discovered by J.J. Thomson
while charge on an electron was discovered by Millikan. This experiment was introduced by Millikan in 1909 for MCQ. In this figure, look carefully. This is a chamber, rectangular chamber. Its name is represented by C, right? There are two parallel plates. This one positively charged, this one P negative negatively charged plate. These are two parallel plates which are placed in this chamber, and there is an atomizer. This atomizer is used to spray oil droplets. These are oil droplets, right? While these two plates have given a potential difference, voltage is given to these two plates so that there is established a potential difference, because if we want to move like charges from one point to another, potential difference is compulsory. And the distance between these two plates is represented by this small d. There are two windows in this chamber, W1 and W2. While this complete as these two plates, this is horizontal, these two horizontal plates P plus and P minus, there is a small hole represented by capital H, so that these oil droplets come in this circular way, in this path, in these plates through this hole. When you pump this atomizer, oil droplets come in this chamber and move to, due to gravitational force, moves in downward direction, and few of oil droplets out of a lot of few droplets will cross through this hole and enter in between these horizontal plates, positive and negative plates. When they enter in this field, they are now under electric field, right? While their weight move in downward direction, and electric force setup is changed in such a way that electric force and its weight balance each other. This is a source of light. Maybe there are X-rays. These X-rays are passed through this W1 window so that they ionize these charges. When they ionize these charges, the only negative electrons, the only negative, as you know, these are in the form of X-rays. Okay, when X-rays are fall on these oil droplets, so oil droplets become negatively charged. When they become negative charged, after some time, now you have given some potential difference to them. After some time, switch off this potential difference. When you have switched off this potential difference, now the oil droplets which are charged by X-rays are negative. X-rays have negative charge. Then these negative charge will move. Now they are not balanced. As you have vanishes the potential difference, so now there is no electric force, there is only now gravitational force. So under the action of their weight, they move in downward direction and they are facing a drag force, and this drag force is only their weight, right? Start mein maine aap logon se kaha ki charge yahan pe oil droplets jab aayenge to oil droplets enter hone ke baad uske upar two forces honge. Ek uska weight downward direction mein hoga aur electric force humne yahan pe potential difference diya hua hai. Potential difference ko is tarah se establish humne kar uski setting karni hai ki potential difference jo hai weight ki opposite direction mein hoga, taki hamara yahan pe jo oil droplet hai jisko x rays se humne ionize kiya hua hai us pe ab charge aa chuka hai negative, wo balance rahe. अब वो बैलेंस से वो मूव नहीं कर सकता, यहाँ पे सेंटर में आया हुआ है. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमने पोटेंशियल डिफरेंस को यहाँ से रिमूव कर देना, स्विच ऑफ कर देना है थोड़ी देर के लिए. जैसे ही आपका पोटेंशियल डिफरेंस स्विच ऑफ होगा यहाँ पर, तो फौरन से इलेक्ट्रिक फोर्स जो थी जिसने उसे बैलेंस किया हुआ तो वैनिश हो जाएगी, और चार्ज ड्रॉपलेट जो आपका यहाँ पर है वो डाउन डबल डायरेक्शन में मूव करेगा. ये आपका FEC का प्रैक्टिकल भी है कि जब चार्ज ड्रॉपलेट जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है और हमें उसके डिस्टेंस का पता है, वो कितनी हाइट पर उस टाइम था इक्विलिब्रियम में, वहाँ से जब वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा तो हमने वो उसका टाइम नोट कर लेना है, और हम देखते हैं कितनी स्पीड के साथ वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है. ठीक है, तो इस तरह से हम फाइंड आउट करते हैं कि वो इलेक्ट्रॉन जो है, फिर आगे कैलकुलेशन हम करते हैं कि कैलकुलेशन के ज़रिए हमने उस चार्ज, वो जो इलेक्ट्रॉन है उस पर कितना चार्ज है वो किस तरह से फाइंड आउट करना है. ये कंप्लीट सेटअप था इसका. और यहाँ पे ये जो M यहाँ पे रिटर्न है, ये क्या है, कोई माइक्रोस्कोप है जिससे आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, राइट?
और ये W1 विंडो है जहाँ से आप लोग जो है कोई एक्सरेज जो है उनको फॉल करवा रहे हैं, एक्सरे है या कोई सोर्स ऑफ कोई और सोर्स ऑफ लाइट है जिससे आपने ड्रॉपलेट्स जो हैं उनको चार्ज करना है, ठीक है। इस तरह से ये मेथड है, मैंने आपको ये डेमोंस्ट्रेट किया है कि किस तरह इसके अंदर वर्किंग होती है। ये कंप्लीट ये जो आपकी कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग है, कंस्ट्रक्शन में आपने पार्ट्स के नेम राइट कर देने हैं कि आपके पास क्या क्या है इसके अंदर। यू हैव एन एटोमाइजर, टू हॉरिजॉन्टल प्लेट्स, पी प्लस इज पॉजिटिवली चार्ज वाइल पी नेगेटिव इज दिस इज नेगेटिवली चार्ज वाइल W1 विंडो थ्रू विच एक्स रेज कम्स वाइल देर इज अ लेंस टू फोकस दिस रेज ऑन अ सिंगल पॉइंट ऑन अ सिंगल ड्रॉपलेट देर इज एन अदर विंडो W2 एंड द डी इज द डिस्टेंस वेयर दिस डी इज द डिस्टेंस बिटवीन टू हॉरिजॉन्टल प्लेट्स एम सी इज दिस इज रेक्टेंगुलर चैम्बर द कंप्लीट चैम्बर नेम वाइल दिस एम इज अ माइक्रोस्कोप एंड एच कैपिटल एच रिप्रेजेंट द होल बिटवीन टू हॉरिजॉन्टल प्लेट एंड दिस होल इज इन अपर प्लेट राइट। सो इन दिस वे यू कैन फर्स्ट राइट इन कंस्ट्रक्शन अपरेटस नेम एंड आफ्टर दैट राइट वर्किंग इन योर ओन वर्डिंग। दिस इज कंप्लीट वर्डिंग सॉरी दिस इज कंप्लीट एक्सप्लेनेशन। अ स्केमेटिक डायग्राम ऑफ द मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट इज शोन इन फिगर। टू पैरेलल प्लेट्स पी एंड पी डैश एज आई हैव टोल्ड यू, पी इज पॉजिटिवली चार्ज, पी डैश इज नेगेटिवली चार्ज इनसाइड अ कंटेनर इनसाइड अ चैम्बर सी। टू अवॉइड, चैम्बर में क्यों लिया हुआ है हमने इस सारे सेटअप को, टू अवॉइड डिस्टर्बेंस ड्यू टू एयर करंट्स राइट। दिस सेपरेशन बिटवीन द प्लेट इज डी एज आई हैव टोल्ड यू। द अपर प्लेट पी हैज अ स्मॉल होल एच एज आई हैव एक्सप्लेन। A voltage V is applied the plate due to which the electric field E is set up between the plates. Electric field, okay? E represent electric field intensity is established between two plates. The magnitude of its value is E is equal to V over D. Electric field value depends on potential difference value and D is the separation between the plates. E is equal to V over D. An atomizer A is used for spraying oil drops as we have explained through a nozzle. Nozzle mean this one is nozzle, its mouth, small hole. Okay, this is nozzle. the oil drops gets charged because of friction between walls of atomizer and oil drops. They can be charged with the help of X-rays also, right? These oil drops are very small and are actually in the form of mist. They are very small. जैसे आप देखते हैं fog होती है बिल्कुल स्मॉल पिस्ट की फॉर्म में। सम ऑफ दीज ड्रॉप्स हैपन टू पास थ्रू द होल इन द अपर प्लेट, वो जो आपके पास कैपिटल एच से रिप्रेजेंट किया हुआ था होल, कुछ ड्रॉपलेट्स उसमें से पास कर जाते हैं। द स्पेस बिटवीन द प्लेट्स इज इल्यूमिनेटेड बाय द लाइट कमिंग फ्रॉम द सोर्स एस थ्रू द लेंस एल एंड विंडो W1। तो ये सोर्स है जहाँ से आप एक्सरे को भी एंटर कर सकते हैं, एक्सरे को भी डाला जा रहा है और आप यहाँ से इसको लाइट फॉल की गई है ताकि हम इजीली जो है अंदर जो हमारे चार्जेस हैं वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं और उनकी किस तरह से वो बैलेंस हैं। पहले वो बैलेंस फॉर्म में है और जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड को वैनिश कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, तो वो किस तरह वो मूव करता है डाउनवर्ड डायरेक्शन, उस सारे प्रोसेस को देखने के लिए यहाँ पर हमने सोर्स ऑफ लाइट भी यूज़ किया हुआ है एक्सरे के अलावा, ठीक है। और यहाँ जो आपकी बुक में ये लिखा है, दी ऑयल ड्रॉप्स आर वेरी स्मॉल एंड एक्चुअली इन दी फॉर्म ऑफ स्मॉल मिस्ट, कि उनको चार्ज किया गया है, कि फ्रिक्शन बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन दी वॉल्स ऑफ एटोमाइजर। यहाँ पे जो है जब फ्रिक्शन के ऊपर जस्ट हम काम करते हैं तो वो इतनी जल्दी आयनाइज नहीं होते, इसलिए इस केस में एक्सरेज जो होती हैं उनको फॉल किया जाता है। दी पाथ ऑफ मोशन ऑफ दीज ड्रॉप्स कैन बी केयरफुली ऑब्जर्व बाई दी माइक्रोस्कोप राइट। Now this is the oil droplet. This is the oil droplet. Now it is in balanced form due to two forces, Fe and Fg. ये gravitational force की जब हम बात करेंगे तो आप लोगों ने Fg लिखना है। पीछे हमने एक slide पढ़ी है वहाँ पर gravitational force को भी Fe से represent किया हुआ है, वो printing mistake हो सकती है, ये Fg होता है, ठीक है। Electric force is represented as Fe is equal to QE. And Fg is equal to mg. This is weight of the droplet, right? Now this oil droplet is in balanced form. अगर आपको question में question आ जाता है कि draw करें कि when oil droplet is in equilibrium, then draw this diagram. Now it is in equilibrium in its balanced form with the help of which two forces?
ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इलेक्ट्रिक फोर्स. ग्रेविटेशनल फोर्स इज रिप्रेजेंटेड बाय एम जी एंड इलेक्ट्रिक फोर्स इज रिप्रेजेंटेड बाय क्यू ई. राइट. अ गिवन डॉपलेट बिटवीन द टू प्लेट्स कुड बी सस्पेंडेड इन एयर इफ द ग्रेविटेशनल फोर्स एफ ई इज इक्वल टू एम जी एक्टिंग ऑन द ड्रॉप इज इक्वल टू द इलेक्ट्रिक फोर्स. बेटा ये मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ. अब ये फर्स्ट स्टेप है आपका एफ ई इज इक्वल टू एफ जी इन प्लेस ऑफ एफ ई. एफ ई इज इक्वल टू क्यू ई एज वी हैव डिस्कस्ड इन लास्ट लेक्चर्स एंड एफ जी इज इक्वल टू एम जी. बोथ आर इक्वल सो दैट्स वाई राइट इन दिस फॉर्म. नाउ इफ वी इज द वैल्यू ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस एज वी नो बिटवीन द प्लेट्स फॉर दिस सेटिंग then E is equal to V over D. As we've discussed in last page, we may write Q is equal to V over D is equal to mg by putting value. Now E is equal to V over D. So write in place of E V over D. Okay? So Q V over D is equal to mg. Q V over D is equal to mg. So to find the charge on the droplet, we will use this formula Q is equal to mg over d. In this formula we have value of g, we know 10 meter per second square, or in first year second year you use 9.8 meter per second square, while this d is the separation between the plates and this v is the potential difference applied between plates. Ye hame tino malum hai, pata hai hame. Just unknown term is this m, ki hame mass nahi pata droplet ka. In order to determine the mass, ab yahan pe aapki heading banegi कि हम अब क्या करें. ये हमारा बेसिक फार्मूला है, हमें यहाँ पर m की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. आप हेडिंग यहाँ पे बनाएंगे टू डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ m ऑफ द ड्रॉपलेट. द इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स इज स्विच ऑफ. ये जो मैंने आपको बात की थी कि अब हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड को स्विच ऑफ कर देंगे. अब क्या करेगा, जो ड्रॉपलेट है फॉल्स अंडर द एक्शन ऑफ ग्रेविटी. राइट. खुद ब खुद डाउनवर्ड डायरेक्शन मूव करेगा क्योंकि अब हमारे पास ये वाली फोर्स नहीं रही. इट्स टर्मिनल स्पीड, इट अटेन्स टर्मिनल स्पीड. टर्मिनल स्पीड हमने चैप्टर नंबर 6 है आपका फर्स्ट ईयर में, वहाँ पे हमने इसको डिस्कस किया था कि टर्मिनल स्पीड जो होगी कि वो फॉल करता है कोई भी ड्रॉपलेट है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो उसके रास्ते में एक ड्रैगिंग फोर्स जो है, अब इलेक्ट्रिक फोर्स नहीं है जो उसको रोकेगी बल्कि उसको बैलेंस करने की, तो यहाँ पर ड्रैगिंग फोर्स जस्ट उसका क्या है, वेट है. इस टर्मिनल स्पीड वी टी इज डिटरमाइंड बाय टाइमिंग द फॉल ऑफ ड्रॉपलेट. टाइम फाइंड करना है ड्रॉपलेट का फॉल करने का, ओवर अ मेजर डिस्टेंस, कितने डिस्टेंस पे वो था और कितने उस डिस्टेंस से कितने टाइम में वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में उसने फॉल किया है. सिंस द ड्रैग फोर्स एफ ड्यू टू एयर एक्टिंग अपॉन द ड्रॉपलेट व्हेन इट इज फॉलिंग विद कांस्टेंट टर्मिनल स्पीड इज इक्वल टू इट्स वेट. याद रखना है एमसीक्यू के लिए. अब ड्रैगिंग फोर्स इसके ऊपर कौन सी है, वेट है. यूजिंग स्टॉक्स लॉ, नाउ यू हैव रिमेंबर स्टॉक्स लॉ, यू हैव लर्न इन 6th चैप्टर ऑफ फर्स्ट ईयर, दैट इज एफ इज इक्वल टू 6 बाई ईटा आर वी टी. ओके. एंड एफ इज इक्वल टू एम जी. एफ इज इक्वल टू 6 बाई ईटा आर वी टी एंड एफ इज इक्वल टू ऑल्सो एम जी, क्योंकि इस टाइम उसके ऊपर जो वेट है वो सिर्फ उसका, जो उसके ऊपर फोर्स है वो सिर्फ वेट है उसका. एफ इज इक्वल टू एम जी. सो विद द हेल्प ऑफ दिस टू, वेयर आर इज द रेडियस ऑफ द ड्रॉपलेट एंड ईटा इज द कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ऑफ एयर. इफ रो इज द डेंसिटी ऑफ द ड्रॉपलेट देन एम इज इक्वल टू, ड्रॉपलेट की बात हम यहाँ कर रहे हैं, ड्रॉप है सर्कुलर फॉर्म में है, एम इज इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब रो. तो इसका मैस क्या हो जाएगा यहाँ पर, एम इज इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब रो, रेडियस ऑफ द ड्रॉपलेट. राइट. एंड एम इज इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब रो, रो इज डेंसिटी. अब हमने ये एम की वैल्यू पुट कर देनी है यहाँ पर, कि हमारे पास m की वैल्यू अननोन थी तो हम m की वैल्यू फाइंड पुट करेंगे इस फॉर्मूले के अंदर. 6 पाई ईटा आर वी टी इज इक्वल टू एम जी. 6 पाई ईटा आर वी टी इज इक्वल टू m इन रिप्लेसमेंट ऑफ m, राइट इट्स वैल्यू g एट एज इट इज. आर स्केयर, 1 r इज कैंसल आउट 1 r, यहाँ पे r क्यूब है, ओनली r स्केयर लेफ्ट नाउ. तो आप इसको जब कैलकुलेट करेंगे 3 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे 4 डिनोमिनेटर में आएगा, तो कटिंग होकर जो सिंप्लीफाई होकर रिमेनिंग टर्म आपके पास ये बनती है, ये आप लोगों ने कैलकुलेट करनी है. तो आफ्टर टू थ्री स्टेप्स यू कैन कैलकुलेट इजीली दिस स्टेप. आर स्केयर इज इक्वल टू 9 ईटा वी टी ओवर 2 रोजी. 3 6 18, 4 डिनोमिनेटर में आ जाएगा 18 ओवर 4, तो 9/2 ही बनता है और कोई कैलकुलेशन इसके अंदर नहीं है.
ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं विद इन 1-2 स्टेप। सो नाउ अब यहाँ पे आर आ गया हमारे पास। बाय नोइंग द वैल्यू ऑफ आर द मैस एम कैन बी कैलकुलेटेड। मैस का फॉर्मूला ये आ गया। देखिए बेटा दोबारा से, हम बात करे थे क्यू की, चार्ज हमारे पास, चार्ज का फॉर्मूला ये है, यही हमारी रिक्वायरमेंट थी। यहाँ हमारे पास मैस अननोन था, मैस फाइंड आउट करने के लिए हमने फार्मूला कैलकुलेट कर लिया, ये आ गया। मैस फाइंड करने लगे थे तो हमारे पास रेडियस का फैक्टर आ गया जो अननोन है। रेडियस फाइंड करने के लिए हमारे पास, हमने ये फार्मूला कैलकुलेट किया। अब पहले रेडियस फाइंड आउट होगा, उसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे, फिर ये मैस कैलकुलेट हो जाएगा, और मैस की वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आप इस इक्वेशन में पुट करेंगे, ठीक है। इस तरह आपस चार्ज आ जाएगा। दिस वैल्यू, ये आपकी एक एग्जाम्पल 12.5 है, ये आपने सॉल्व करनी है। जब आप 12.5 एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, आपको ये सारे स्टेप्स रिवाइज भी होंगे, और आपको ये भी पता चलेगा कैसे आप लोगों ने रेडियस फाइंड करना है, उसकी वैल्यू मैस में पुट करनी है, फिर मैस की वैल्यू किस तरह से क्यू वाले फॉर्मूले में पुट करनी है। मिलिकन मैयर द चार्ज ऑन मैनी ड्रॉप्स एंड फाउंड दैट ई चार्ज वॉज एन इंटीग्रल मल्टीपल, इसका मल्टीपल है। उसने बार बार कैलकुलेट की वैल्यू, तो उसने यही रिजल्ट जो है उसने फाइंड किया कि चार्ज ऑन अ ड्रॉपलेट इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम। हेंस ही देयरफॉर कंक्लूडेड दैट दिस मिनिमम वैल्यू द चार्ज इज चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन। कैसे पता चला वो इलेक्ट्रॉन है? क्योंकि हमने उनको नेगेटिव चार्ज दिया था, नेगेटिव चार्ज क्या था, अपने फ्रिक्शन की वजह से ही पॉजिटिव को हमने वहाँ से वैनिश आउट कर दिया, और दूसरा एक्सरेज की हेल्प से भी उनको हमने नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड किया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दिस इज एनिमेशन वीडियो ऑफ मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। एज इलेक्ट्रॉन वॉज डिस्कवर्ड बाई जे थॉमसन एंड चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन वॉज डिस्कवर्ड बाई मिलिकन। ही इज आर ए मिलिकन एंड दिस इज द एक्सपेरिमेंटल सेटअप ऑफ मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। दिस वन इज कम्प्लीट चैम्बर एंड दीज आर चार्ज ड्रॉपलेट्स। दिस इज एटोमाइजर एंड देर इज ऑयल। चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन वॉज डिस्कवर्ड बाई मिलिकन, सो दैट्स वाई दिस टॉपिक इज नॉन एज मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। दिस इज एटोमाइजर, बाय पुशिंग, बाय कंप्रेसिंग दिस एटोमाइजर ऑयल ड्रॉपलेट्स स्प्रेड इन दिस चैम्बर फ्रॉम द होल। द होल इज रिप्रेजेंटेड बाई कैपिटल एच इन ओवर एक्सप्लेनेशन इन ओवर बुक। द ड्रॉपलेट्स आर कमिंग इन डाउनवर्ड डायरेक्शन अंडर द एक्शन ऑफ 3 फोर्सेज, इलेक्ट्रिक फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स एंड बैगिंग फोर्स। दे आर अंडर ऑब्जर्वेशन विद द हेल्प ऑफ अ माइक्रोमीटर माइक्रोस्कोप। और दीज चार्ज आर आयन, दीज ड्रॉपलेट्स आर आयनाइज्ड व्हेन दे गेट नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज इज रिपेल्ड थ्रू व्हाइल नेगेटिव चार्ज दे कम इन डाउनवर्ड डायरेक्शन व्हेन पोटेंशियल डिफरेंस इज स्विच्ड ऑफ फॉर सम टाइम। अगेन सी दिस स्टेप, दीज आर नेगेटिव चार्जेस absorbed by oil droplets. These oil droplets now come in downward direction under the action of only gravitational force. And mathematical calculation we have done in topic, in lecture. This is just animation video. So watch this video and try to understand the experimental view.